राकेश अनबॉक्सर। आज हम वीडियो बनाने वाले iCall फ़ोन, उसकी अनबॉक्सिंग करने वाले और इसका रिव्यू देंगे। तो अनबॉक्सिंग करते हैं। इसके साथ आता है FM रेडियो, म्यूज़िक, ऑडियो वीडियो प्लेयर, ब्लूटूथ, कैमरा विथ वीडियो रिकॉर्डिंग, 1.8 इंच स्क्रीन। बॉक्स में कुछ इस तरीके का मोबाइल पैकिंग आता है। तो ये रहा हमारा मोबाइल, ये देखिए, ये है हमारा मोबाइल। इस तरीके का आएगा मोबाइल का मजे होते हैं। और बॉक्स में क्या कहते हैं देखते हैं। खाली बॉक्स में ये मिलता है चार्जर और ये मिलती है बैटरी। ये है हमारी बैटरी में रखते हैं। और ये हमको मिलता है यूज़र मैनुअल। उसको बाजू में रखते हैं और मोबाइल को स्टार्ट करके देखते हैं। ये 2 सिम कार्ड आता है और है हमारा मेमोरी कार्ड। तो इसमें बैटरी इनपुट करके देखते हैं, इसको स्टार्ट करते हैं। ये iCall की बैजिंग आ जाती है यहाँ पे। iCall जैसे देख सकते हैं, ये होगा स्टार्ट। ये है मेन्यू है इसका। और नेम, कॉन्टैक्ट और टच। तो ये है हमारा फ़ोन। इसके कैमरे दिखेंगे। चार्जर देखते हैं, चार्जर कैसे है इसका। तो ये है चार्जर, नॉर्मल आता है वही है चार्जर। के कैमरे देखते हैं। इसका टॉर्च देखते हैं पहले। ये रहा टॉर्च, एक्टिवेट हो गया है। ये रहा टॉर्च, काफ़ी पावरफुल है टॉर्च। इसको ऑफ करते हैं और बटन में हमको ब्लू कलर की लाइट मिल जाती है। देख सकते हैं, ब्लू कलर की लाइट है। देखिए, ब्लू कलर की लाइट मिल जाती है इसमें। अब इसके कैमरा दिखेंगे। ये रहा कैमरा, क्लियर हो सकते हैं। ये है कैमरा। कार्ड नहीं, इसके लिए फ़ोटो नहीं आ रहा है। तो ये इसका कैमरा, ये वीडियो रिकॉर्डिंग, म्यूज़िक सब इसमें है, मल्टीमीडिया। और एक्स्ट्रा में ब्लूटूथ, कैलेंडर, अलार्म, इस टॉर्च ये सब आ जाते हैं। तो ये है हमारा मोबाइल और ये काफ़ी स्लिम है, हमारा मोबाइल और लाइट वेट है। ये अमेज़ॉन से परचेज़ किए, मैंने डिस्क्रिप्शन में पूरा डिटेल दे दिया है।